As you all know, Baha'i's faith is a worship to serve mankind and to minister to the needs of the people. For Baha'is is service only for prayer, said by Abdul Baha, son of Baha'ullah. Baha'i religion is one of the newest religion which is approaching to serve the people, to serve for the prayers day by day. To tell you more about on this topic, I would like to invite Mr. Ayush Raj, third year scholar of Shyamlal College Evening, for presenting his talk on the topic My Accidental Meetup with Baha'is. So Mr. Ayush Raj, stage is all yours. Thank you, Shiva. The world is but one country and mankind its citizens. This wholesome quote encapsulating the oneness of humanity was given by Baha'u'llah, the prophet founder of the Baha'i faith. With this, I, Ayush Raj, welcome you all to my talk on the topic, My Accidental Meetup with the Baha'is. In this talk, the objectives of this talk will be the history, the origin of the Baha'i faith, how it spread throughout the world and in India, the assimilation of the Baha'i faith in the Indian cultures and the Indian faiths, on the Lotus Temple, the symbol of the Baha'i faith, and finally, my analysis on whether Baha'i faith can be an answer to the increasing rate of polarization in the country. Before we march into our objectives, I would like to give an explanation as to why I chose this topic. So just aap sab jante ki Lotus Temple Baha'i faith ka hi temple hai, par mujhe ye baat nahi pata thi. Main jab pehli baar main ye is baar jab college attend karne aaya to ye meri first time tha Delhi mein, to meri ek travel list thi ki main yahan jaunga wahan jaunga. Lotus Temple usme se ek jagah thi. Jab main wahan pahuncha tha to mujhe laga tha ki ye Hindu dharm ka hi koi dusra temple hoga, because lotus is such a precious or such a important flower in the Hindu faith. लेकिन जब मैं वहां घुसा तो फिर हमें लाइनअप किया गया था और फिर वहां एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हुआ था जिसमें बताया गया था कि ये टेंपल बहाई फेथ का टेंपल है. और वहां पे एक चीज देखने जाने वाली थी कि वहां हर धर्मों के लोग वहां थे. वहां क्रिश्चियंस थे, मेरे आगे जो थे वो क्रिश्चियन थे, मेरे पीछे एक मुस्लिम थे, और वहां पे जब मैं अंदर गया तो बहुत सारे सिख्स भी थे वहां पे. अब ये आप दरगाहों में देखते होंगे और बाकी जगह में भी देखते होंगे, लेकिन वहां जो मैंने देखा कि वहां पे हर एक फेथ के जो रिलीजियस टेक्स्ट है उससे वर्सेस पढ़े जा रहे थे. और ये मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा कि ऐसा एक जगह है, आज आप देखते हो कि इतनी पोलराइजेशन है, लेकिन फिर भी ऐसी एक जगह बनाई गई है, ऐसी एक जगह है भारत में जहां पे सारे धर्मों के रिलीजियस टेक्स्ट को जगह मिल रही है और उनके वर्सेस पढ़े जा रहे हैं एक साथ. तो ये काफी इंटरेस्टिंग लगा, तो मुझे लगा इस पे थोड़ी और रिसर्च करनी चाहिए. तो अब चलिए पहले ऑब्जेक्टिव की तरफ चलते हैं. तो जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है इंट्रोडक्शन ऑफ द बहाई फेथ एंड इट्स हिस्ट्री. तो बेसिकली क्या था कि 19th सेंचुरी में इराक और ईरान में एक मूवमेंट शुरू होता है जिसका नाम होता है बाबी मूवमेंट. ये शुरू होता है अंडर मिर्जा अली मोहम्मद ऑफ शिराज, जिनको हम बाब भी बोलते हैं. तो ये बेसिकली एक तरह का रिफॉर्म मूवमेंट रहता है, जैसा भारत में भी 19th सेंचुरी में शुरू होता है अंडर ब्रह्मो समाज. Although we can't draw direct parallels with ब्रह्मो समाज, but it was that kind of a movement, a kind of reform movement. ये movement ही, और ये movement एक तरह से जो शिया branch है इस्लाम का, उससे आप ले सकते हो, क्योंकि जो बाब होते हैं और आगे चल के जो बहाउल्ला इस movement से जुड़ेंगे वो दोनों शिया मुस्लिम्स होते हैं. तो फिर ये movement जब space gather करता है तो ये it goes beyond the pale of Shia Islam and becomes an independent religion, which we know now as the Baha'i religion. Now, if we talk about the leader of the Bab movement, the Babi movement, his name was Mirza Ali Muhammad of Shiraz, and he started the movement. He proclaimed that he is a bearer of a message which is destined to transform humanity's spiritual life. मतलब ह्यूमैनिटी के जो उनकी स्पिरिचुअलिटी है उसको ट्रांसफॉर्म करने के लिए उनका कोई एक, वो बोलते थे कि मैं एक मैसेज लेके आया हूं. और ही आल्सो प्रोक्लेम्ड इन अ स्पिरिचुअल डॉक्ट्रिन दैट देयर विल बी समवन हु वुड बी फार ग्रेटर देन मी हु वुड टेक ह्यूमैनिटी टू द लेवल ऑफ एब्सोल्यूट जस्टिस एंड एब्सोल्यूट पीस. एंड ही वाज टॉकिंग ऑब्वियसली टॉकिंग अबाउट अनदर मैसेंजर फ्रॉम गॉड, एंड दैट मैसेंजर इज बिलीव्ड टू बी बहाउल्लाह. Baha'u'llah itself in Arabic means glory of the God.
मतलब भगवान का करिश्मा, भगवान की शान. सो दिस इज हाउ इन 1817 बाहुल्लाह वाज बोर्न. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द टीचिंग्स ऑफ, इफ यू टॉक अबाउट द एजुकेशन ऑफ बाहुल्लाह, इट वाज वेरी लिमिटेड इन स्पेशली इन इस्लामिक लर्निंग. ही वाज मोर ऑफ हॉर्स, हिज एजुकेशन वाज मोर इन हॉर्समैनशिप, इन कैवलरी, इन कैलीग्राफी, बिकॉज ही वॉज फ्रॉम अ नोबल फैमिली. जो उस टाइम पर्शिया के साथ है उनके जो रॉयल्टी या लॉयल्टी जो होती थी उसकी फैमिली से एक ये बिलोंग करते थे. तो इनकी इस्लामिक एडुकेशन में उतनी टेक्निकल एडुकेशन नहीं थी इस्लामिक लर्निंग्स में, लेकिन फिर भी इनको इस्लाम के बारे में और बाकी जो दुनिया में जो मजहब हैं उन सब के बारे में काफी डीप अंडरस्टैंडिंग थी. और बाद में जब इनको लोगों को ये साबित करना होता है कि मैं मैसेंजर हूँ भगवान का, तो यही आर्ग्यूमेंट देते हैं कि अगर मुझे मुझे क्योंकि इतनी टेक्निकल एडुकेशन नहीं मिली है इस्लाम की या किसी और धर्म के बारे में, तो मैं इतना कैसे जानता हूँ इसके बारे में. ये हुई बाहुल्लाह की बात. उसके बाद अब बात आती है कि ये दोनों मिले कैसे. तो 1844 में जब बाप ये डिक्लेयर करते हैं कि मैं मैसेंजर हूँ गॉड का और मेरे बाद एक सेकेंड मैसेंजर आएगा, तो एक स्क्रोल बाकायदा तौर पर बाहुल्लाह साहब को भेजा जाता है. उस स्क्रोल को पढ़ के वो मैसेज रिकॉग्नाइज करते हैं और उसके बाद वो एट द एज ऑफ 27 वो बाप के शागिर्द बन जाते हैं. उसके बाद और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि दोनों कभी भी फेस टू फेस उनका सामना नहीं होता, वो दोनों कॉरेस्पॉन्डेंस के थ्रू एक दूसरे से बात करते हैं जितनी देर भी वो कॉन्टेक्ट में रहते हैं. अब जैसे जैसे बाहुल्लाह की जो आप कह लो पॉपुलैरिटी बढ़ती है, फिर एक कैटास्ट्रोफी आती है कि उनको जो शाह ऑफ पर्शिया रहते हैं उनके उनके खिलाफ एक मर्डर कॉन्स्पिरेसी हैच करने के लिए उनको जेल में बंद कर दिया जाता है. अब इसके कुछ रीजंस इसलिए रहते हैं क्योंकि एक तो इंक्रीजिंग पॉपुलैरिटी, दूसरी जो ग्रैंड वजीर रहते हैं शाह के उसके उनकी जलन रहती है बाहुल्लाह साहब के प्रति, और जो शाह ऑफ पर्शिया की मां रहती है वो भी बाहुल्लाह साहब से काफी नफरत करती थी. बाहुल्लाह साहब की खुद भी कुछ योगदान था एक तरह से आप कह लो कि उस इम्प्रिजन होने में. उनको बोला गया था कि आप अभी हाइड आउट में रहो, पर वो उन्होंने खुद जाके ही अपने आर्मी हेडक्वार्टर्स में सरेंडर कर दिया था अपने आप को. तो ये तो इस तरह से वो इम्प्रिजन हो जाते हैं. जब वो प्रिजन में रहते हैं तो उनको एक अंडरग्राउंड सेल में रखा जाता है. उस अंडरग्राउंड सेल में उनके साथ वैसा ही कोई वाक्या पेश आता है जो जीसस के साथ आया था, जब एक होली स्पिरिट उनके कंधे पे डब बन के उतरा था, या फिर आप कह लो जो गौतम बुद्ध के साथ पेश आया था जब वो बोधी ट्री के अंदर बैठे थे, या प्रॉफिट मोहम्मद साहब के साथ पेश आया था जब एंजल गैब्रियल प्रकट होते हैं उनके सामने इन द केव ऑफ माउंट हीरा. तो वैसे ही द मोस्ट होली स्पिरिट प्रेजेंटेड इटसेल्फ इन फ्रंट ऑफ बाहुल्लाह इन द फॉर्म ऑफ अ होली मेडन एंड अश्योर्ड हिम ऑफ हिज डिवाइन मिशन एंड अश्योर्ड हिम ऑफ डिवाइन असिस्टेंस. उसके बाद जब ये केस थोड़ा आगे चलता है तो फिर जो नेचुरल जो ओरिजिनल कॉन्स्पिरेटर्स रहते हैं वो खुद ही आके अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं और बाहुल्लाह साहब को रिहा कर दिया जाता है उनके और उनके साथियों को. तो फिर वो 1853 में वो बगदाद चले जाते हैं. अब वहां पे जब वो रहते हैं तो उनकी ख्याति बढ़ती ही रहती है. फिर वहां पर भी जो वहां बगदाद के जो मुस्लिम लीडर्स थे उनको भी ये मंजूर नहीं था कि ये उस लेवल पे आए, तो फिर वो उनको बैनिश करने के लिए जो गवर्नर रहते हैं बगदाद के उन पे प्रेशर बनाना शुरू कर देते हैं. फाइनली उनको रिवदान, एक गार्डन रहता है उसका नाम रहता है रिवदान, इन पर्शियन इट मीन्स अरबिक, सॉरी इन पर्शियन इट मीन्स पैराडाइज. तो वहां पे उनको 12 दिन के लिए रखा जाता है. इन 12 दिन के बीच ही, एंड द पीरियड आई एम टॉकिंग अबाउट इज 1863, इन 12 दिन में ही उनको एक डिवाइन रेवलेशन होता है, जब उनको ये पूरी तरह से ये पता चल जाता है कि आई एम द मैसेंजर ऑफ गॉड एंड आई एम हियर टू ट्रांसफॉर्म द स्पिरिचुअलिटी ऑफ ह्यूमैनिटी. उसके बाद इस तरह से भाई फेथ, एक तरह से आप कह लो कि बाहुल्लाह की जर्नी यहाँ पे उनकी स्ट्रगल्स खत्म हो जाती हैं और उसके बाद फिर एक नई जर्नी शुरू होती है जब उनके बेटे आगे आते हैं, अब्दुल बहा. अब्दुल बहा बाहुल्लाह साहब के बेटे रहते हैं. उसके बाद अब्दुल बहा के बाद उनके बेटे शोगी एफेंडी, वो ये सारे लीडर्स बन जाते हैं भाई फेथ के. और फाइनली अशोकी एफएनडी के बाद यूनिवर्सल हाउस ऑफ जस्टिस में जो लीडरशिप होती है भाई कम्युनिटी की वो ट्रांसफर की जाती है. ये जो लाइन ऑफ सक्सेशन होती है इसको हम कोवेनेंट कहते हैं.
अब आ जाते हैं, ये तो हो गई हिस्ट्री की बात कि बहाई फेथ की क्या हिस्ट्री थी, अब आ जाते हैं कि बहाई फेथ का भारत में कैसे असिमिलेशन होता है। तो अगर आप देखोगे कि अप्रोक्सीमेटली 8.5 मिलियन आबादी है पूरे पूरे दुनिया में बहाई फेथ की, उसमें से भारत में 2 मिलियन लोग, 2 मिलियन बहाई बिलीवर्स रहते हैं, विच इज रफली अबाउट 20-25%। अब जब इतनी ज्यादा आबादी भारत में रहेगी तो नेचुरली है कि उस फेथ का किस तरह से ग्रोथ होगा वो भी डिपेंड करता है कि भारत कैसा एटीट्यूड रखेगा और उसके उस फेथ का फ्यूचर पे जो उस फेथ के फ्यूचर पे जो इम्पैक्ट होगा वो भी डिपेंड करता है कि यहाँ की कम्युनिटी कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करती है। अब मैंने 5 डिस्टिंक्ट फेजेस रखे हैं इसके ग्रोथ के लिए। पहला तो बाबी पीरियड, सेकेंड है द बिगनिंग ऑफ द बहाई कम्युनिटी, द बिगनिंग ऑफ द इंडियन बहाई कम्युनिटी, द फर्स्ट स्टेप्स टुवर्ड्स नेशनल यूनिटी, द पीरियड ऑफ गार्डियनशिप एंड द एरा ऑफ मास टीचिंग। अब आ जाते हैं बाबी पीरियड। तो बाबी पीरियड वो पीरियड होता है जब बाहुल्ला लीडर नहीं रहते हैं, जब बाबी लीडर रहते हैं और बाई फेथ उस तरह से पूरी तरह से डेवलप नहीं हो रहा होता, इट इज स्टिल इन द एम्ब्रियो फेज। बाबी पीरियड में भारत में 3 फॉलोअर्स होते हैं बाप के, एक होते हैं एक का जिनका मैं वर्णन हमें मिलता है मोहम्मद ए जरदानी, वो बताते हैं एक फॉलोअर के बारे में अपनी एक अकाउंट में, उनका नाम रहता है शायक सैद ए हिंदी, ये वन ऑफ द फर्स्ट फॉलोअर्स ऑफ बाप रहते हैं। सेकेंड फॉलोअर जो रहते हैं उनका नाम रहता है कहरुल्ला और ये टाइटल उनको खुद बाप नहीं दिया रहता और इनका वर्णन हमें मिर्जा हुसैन हमादी की बुक तारीख जदीद में मिलता है। थर्ड जो फॉलोअर रहते हैं वो एक ब्लाइंड सैयद रहते हैं, उनका नाम रहता है जनाबे बशीर। तो ये 3 फॉलोअर्स रहते हैं बाबी पीरियड में बाप के, बाहुल्ला के नहीं। सेकेंड फेज जो है द बिगनिंग ऑफ द इंडियन बहाई कम्युनिटी, ये 1872 से 1910 के बीच में होता है। इसमें 2 मेंबर्स रहते हैं अफान क्लैन के जो बॉम्बे के रेसिडेंट रहते हैं, हाजी मिर्जा और सैयद मोहम्मद, ये दोनों बहाई बनते हैं 1860s में। 1863 में बाहुल्ला रिवील करते हैं कि वो बहाई फेथ कंप्लीट होता है एक तरह से और उसी के लेट 1860s में वो बहाई फेथ को पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लेते हैं। वो रिक्वेस्ट करते हैं बाहुल्ला को कि वो एक टीचर भारत भेजें ताकि इस फेथ का और प्रसार हो सके। तो जो टीचर भारत आते हैं उनका नाम रहता है सुलेमान खान तुनकबानी, ऑल्सो नोन एज जमाल एफेंडी। ही वॉज अ सूफी एंड ही वॉज अ स्कॉलर ऑफ अरबिक एंड पर्शियन एंड ही अराइव्ड इन इंडिया इन 1872 और उनके अराइवल को हम राइटली कॉल कर सकते हैं ऑर्गेनाइज्ड लेवल ऑफ टीचिंग जो है उनके अराइवल के बाद से बहाई फेथ की भारत में शुरू हो जाती है। फिर जो जमाल एफेंडी के बारे में जो इंटरेस्टिंग बात है, उनके जो वन ऑफ हिज फर्स्ट जो कन्वर्ट्स रहते हैं सैयद मुस्तफा रूमी ऑफ मद्रास, वो अपनी एक अकाउंट में लिखते हैं कि जो प्रोसेटलाइजेशन प्रोसेस था जमाल एफेंडी साहब का वो काफी इंटरेस्टिंग था क्योंकि वो जाके जो एलीट होती थी सोसाइटी की उनको जाके अपने आने की पहले तो वो इन्फॉर्मेशन देते थे कि मैं आपके पास आऊंगा, फिर उसी एलीट को जाके अपना मैसेज सुनाते थे। जैसे अगर वो बंगाल आएंगे तो बंगाल के गवर्नर को उस टाइम जो होते थे उसको अपना मैसेज देंगे और जो बाकी के जो हाई रैंक ऑफिसर्स होते थे उनको जाके बताते थे कि मैं आने वाला हूँ और फिर वहां पे जाके अपना मैसेज सुनाते थे। और क्योंकि जो इंडियन सोशल एलीट थी, जो हायर क्लास एलीट थी, उसमें लिबरल थिंकिंग ज्यादा थी तो वो उनके रिफॉर्म के मैसेज को समझ भी पाते थे और बहुत ज्यादा चांसेस थे कि वो एक्सेप्ट कर लें उस मैसेज को। तो इसीलिए वो जो उनकी जो टारगेट ऑडियंस आप कह लो जो होती थी वो अपर एलीट होती थी भारत की सोसाइटी की। उसके बाद और फिर उनके 3 जो प्रथम कन्वर्ट्स थे वो थे रफीउद्दीन खान ऑफ हसनपुर, हाजी रमदान ऑफ रामपुर और सैयद मुस्तफा रूमी। अच्छा, एक और चीज है कि हिंदू रिफॉर्म मूवमेंट्स में जो बहाई फेथ है उसको जो फर्टिलिटी ग्राउंड है वो ज्यादा मिला था। उसकी एक सिंपल सी वजह है कि जो क्योंकि जो इंग्लिश एडुकेशन थी या जो लिबरल थिंकिंग थी वो हिंदूज ने पहले एक्सेप्ट कर ली थी बजाय मुस्लिम्स के, तो जो वहां पे जो उनकी एक्सेप्टेंस थी एक नए रिलीजन को लेके, एक नए थॉट प्रोसेस को लेके, वो ज्यादा थी बकाए की इन द मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स। एंड दे वर मोर, मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स वर मोर ऑफ रिवाइवलिस्टिक, ऑफ रिवाइविंग द ओल्ड मुस्लिम थ्योरी रादर देन एक्सेप्टिंग समथिंग न्यू। उसके बाद हम थर्ड फेज में आते हैं, द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स नेशनल यूनिटी। नेशनल यूनिटी में 1910 में अलाहाबाद में एक रिलीजियस कन्वेंशन होल्ड किया जाता है जहां पे भारत के सारे धर्मों के सारे रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया जाता है।
तो उसमें बहाई फेथ के भी रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं, सैयद मुस्तफा रूमी उनको लीड करते हैं, वहां पे अपना एक टॉक देते हैं, वो टॉक का जो इंटरेस्ट है, जो ऑडियंस में इंटरेस्ट है उसको देख के फिर एक नेशनल टीचिंग कैंपेन लॉन्च करने का सोचा जाता है। इंटरेस्ट इतना मतलब जो उसका फीडबैक होता है वो बहुत बेहतरीन होता है। फिर एक नेशनल टीचिंग कैंपेन करने के लिए 19 मेंबर टीचिंग काउंसिल बनाई जाती है, जिसको नेशनल टीचिंग काउंसिल कहा जाता है, 1911 अगस्त 1911 में। और इस तरह से फिर नेशनल यूनिटी को एक तरह से इसको बढ़ाने के लिए एलीट सोसाइटी से लेकर के इसको मास तक पहुंचाने के लिए इस टीचिंग कैंपेन को शुरू किया जाता है। उसके बाद जो फोर्थ है द पीरियड ऑफ गार्डियनशिप, इसमें हम शोगी एफेंडी का लीडरशिप देखते हैं, वो एक नेशनल स्पिरिचुअल असेंबली बनाते हैं, क्योंकि जो अभी भी इंडियन बहाई कम्युनिटी थी वो किसी भी तरह से ऑर्गेनाइज नहीं थी, मतलब कुछ मेट्रोपॉलिटन सिटीज में वो चल रहे थे, कहीं पर नहीं चल रही थी, तो उनको एक तरह से उसको एकत्रित करने के लिए नेशनल स्पिरिचुअल असेंबली बनाई जाती है। और इसमें जो ट्रैवल टीचर्स होते हैं उनका बुलाना ज्यादा कर दिया जाता है, मतलब ज्यादा तौर से बाहर से टीचर्स आते हैं और एक तरह से अब हम मास टीचिंग की ओर बढ़ते हैं इस फेज में। फिर लास्ट में आता है एरा ऑफ मास टीचिंग। यहां से इस एरा से 1957 ऑनवर्ड्स जो बहाई फेथ है वो बाकायदा शहरों से निकल के अब गांव की तरफ बढ़ना शुरू होता है। तो रामपुर जो बनारस के पास एक गांव है वहां से इसकी शुरुआत होती है। उसमें उसमें जो है टीचिंग कॉन्फ्रेंस हेल्ड की जाती है ना 1859 में एक टीचिंग कॉन्फ्रेंस हेल्ड की जाती है। उसमें जो अर्बन बहाईज होते हैं उनका पहली बार मीटअप होता है रूरल इंडियंस के साथ, तो और उसमें कुछ तरह के रिकमेंडेशंस दी जाती है, जैसे कि लीफलेट्स प्रोवाइड की जाती हैं, रेगुलर क्लासेस होने लगती हैं जो बाई फेथ मतलब जो स्टूडेंट्स होते हैं बाई फेथ के, और कांस्टेंट इंटरेक्शन होता है अर्बन बाईज का रूरल बाईज के साथ। एक स्टेटिस्टिक्स आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, 1861 में 1000 फॉलोअर्स होते हैं बाई फेथ के और 78 लोकल स्पिरिचुअल असेंबलीज होती हैं। बाय 1970 जो फिगर है वो 3,350 असेंबलीज और 312,602 फॉलोअर्स पर आ जाता है। जो मेरे हिसाब से इसका जो एक जंप अप है वो इसलिए होता है, उसके दो कारण। एक तो कॉन्शियस एफर्ट्स मेड बाय द बहाई विलेजर्स टू एक्सेप्ट टू टीच इन अ वेरी लोकलाइज्ड वर्जन ऑफ एनी, मतलब अगर कोई कॉन्सेप्ट वो पढ़ाते हैं तो अगर वो हिंदू सब्जेक्ट्स के साथ डील कर रहे हैं तो उसको हिंदुजाइज वर्जन में पढ़ाएंगे, अगर इस्लामिक सब्जेक्ट्स के साथ डील कर रहे हैं तो इस्लामिक वर्जन में पढ़ाएंगे, मतलब वो उनकी जो बेंड होने की जो या ब्लेंड होने की जो कैपेसिटी है वो ज्यादा होती है। तो सेकेंड रीजन मेरे को लगता है कि जो नए कन्वर्ट्स आते हैं उनको किसी भी तरह से फोर्स नहीं किया जाता था कि वो अपना जो पुराना रिचुअल है या पुराना ट्रेडिशन है उसको बिल्कुल ही छोड़ दें, उनको बस ये किया जाता था कि आप इसको भी फॉलो करिए और उसको भी फॉलो करिए, तो उस तरह से वो लोग काफी फ्लेक्सिबल थे। अब जो मैं एक और चीज यहाँ पे हाईलाइट कर देना चाहूंगा कि जो डिफरेंस था बहाई फेथ में और जो दूसरे फेथ उस टाइम प्रोसेटलाइजेशन करते थे, जैसे बुद्धिज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, उसका जो बेसिक डिफरेंस था, पहले तो बुद्धिज्म और बहाई फेथ की बात कर लेते हैं। बुद्धिज्म यूज टू present itself as a replacement for the old tradition of Hinduism rather, but Baha'i faith used to present itself not as a replacement but as something which is very but just a regeneration of the Indian faiths only, not something new but a regeneration of the Indian faiths. उसमें वो बाहुल्ला को, उसका example यहाँ से मिलता है कि उसमें बाहुल्ला को भी वो एक अवतार की तरह present करते हैं, जैसे राम कृष्ण उस तरह ही, पर बुद्धिज्म वो बिल्कुल ही उस पगडंडी से हट के बात करते थे। जो सेकेंड है इस्लाम और क्रिश्चियनिटी का, उसमें था कि जो डिफरेंस था उसमें था कि आप अपना जो पुराना जो फेथ है या जो जो अगर आप हिंदू हो तो उसको पूरी तरह से छोड़ दो, तो यहाँ पे और जो बहाईज में डिफरेंस था कि उसको वो काफी फ्लेक्सिबल रहते थे और कि अगर आपको अपने पुराने फेथ को भी फॉलो करना है तो इसमें कोई ऐसी मतलब बुरी बात नहीं है, या फिर उस तरह से वो काफी फ्लेक्सिबल थे। सेकेंड अगर हम बात कर लेते हैं लोटस टेम्पल की, जो सिंबल है बहाई फेथ का, तो लैंड जो इसके लिए परचेज हुआ था वो 1853 में हुआ था, नहीं सॉरी 1953 में हुआ था, और जो टेम्पल का एरिया है वो 26.6 एकर्स का है।
हाइट ऑफ द टेम्पल फ्रॉम फ्लोर टू टॉप इज 34.27 मीटर्स, और जो सीटिंग कैपेसिटी है टेम्पल की दैट इज 1300 पर्सन, एंड द टोटल नंबर ऑफ पेटल्स इज 27. The petals are made up of white concrete. On the exterior, the petals are clad in white Greek marble. और जो total number of pools हैं, वो 9 है. Diameter of the temple है, वो 70 meters है. और इसके जो architect थे, वो Mr. Fariz Burs Sabah थे. जो common feature होता है किसी भी Bahai place of worship का, वो ये होता है कि जो मतलब जो भी ये temple होते हैं, वो 9 sided होते हैं. 9 क्यों? Because 9 is a digit which symbolizes, it is the highest digit which symbolizes oneness, unity and comprehensiveness. तो इसीलिए जो भी कोई भी place of worship होगा वो 9 sided होगा. अब मैं अपने final objective की तरफ आता हूँ. Why I think Bahai faith can be an answer to the increasing rate of polarization, or at least can play a crucial role in controlling it. One of the reasons I think why Bahai faith is different from other faiths is because of its absence of exclusivity. अगर आप Bahai faith को देखोगे तो वहाँ exclusion जो है वो काफी कम है. यही अगर आप for example if we take Hinduism, वहाँ पे exclusion आ जाता है caste system के through. Caste system के through इस तरह आता है कि अगर आप मनुस्मृति भी देखो तो जो upper caste है उसको ही एक तरह से spirituality का हक है, क्योंकि जो रिलीजियस टेक्स्ट है या जो वैदिक टेक्स्ट है वो सिर्फ उनको ही पढ़ने दी जाती थी, और अगर कोई उससे नीचे पढ़ता था तो मतलब उनके से उनको पनिश किया जाता था, उनकी जमान काट ली जाती थी. अब मैं ये नहीं कहता कि ये आज भी होता है, पर ये एक एग्जांपल मिलता है इस फेथ में कि यहाँ पे एक्सक्लूसिविटी थी, और आज भी डिस्क्रिमिनेशन तो होता ही है, ये सबको मालूम है. अगर मैं इस्लाम और क्रिश्चियन जो इब्राहिमिक रिलीजन है उनकी बात करूं तो वहां पे एक्सक्लूसिविटी कास्ट में तो नहीं है, पर बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स में. मतलब वहां पे ह्यूमंस को हम ऐसे नहीं देखते हैं कि ये ह्यूमन है और इसको इक्वल चांस मिलना चाहिए. वहां पे हम देखते हैं ये बिकॉज एक पर्टिकुलर भगवान को बिलीव करते हैं तो ये बिलीवर्स हैं एंड दे विल गो टू हेवन, एंड जो बाकी नहीं है वो नॉन बिलीवर्स हैं एंड दे विल नॉट गो टू हेवन और दे विल गो टू हेल. तो मैं इस तरह से बोल रहा हूँ कि एक्सक्लूसिविटी जो है वो भाई फेथ में बहुत कम है बाकी धर्मों के हिसाब से, तो वो पोलराइजेशन को एंड कर सकती है. क्योंकि पोलराइजेशन एंड करने के लिए मैं सबसे जरूरी समझता हूँ कि एक कॉमन ग्राउंड फाइंड करना होता है, और वो कॉमन ग्राउंड भाई फेथ देता है. एक रीजन ये हो गया जिसकी वजह से वो देता है, और सेकेंड रीजन जो है वो है रूम फॉर ऑल, सबके लिए. वहां पे जब मैं गया था तो 5 से 5:10 के बीच में उनकी एक प्रेयर मीट होती है. उस प्रेयर मीट में हर धर्म के लोग होते हैं, उनके मैंने जैसा अभी पहले भी बताया कि धर्म ग्रंथ को वो वर्सेस रिसाइट करते हैं. अब वर्स रिसाइट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वो आप एक प्रेयर मीट करा लोगे हर जगह हो जाएगी, पर वो सिंबलाइज क्या करता है, वो सिंबलाइज ये करता है कि आप चाहे किसी भी बैकग्राउंड से आओ हम आपको जगह देंगे. हमें नहीं फर्क पड़ता है कि आप नमाज पढ़ते हो या आप चर्च में कैंडल जलाते हो या आप पूजा करते हो, आपका जो वर्स है उसको अगर हम अपने प्लेस ऑफ वर्शिप में रिसाइट कर रहे हैं, क्योंकि वो बहुत पर्सनल जगह होती है. आप देखोगे कि कोई अभी कोई मंदिर में नमाज पढ़ता है उसमें कितना बवाल होता है, और कोई वहीं उल्टा साइड भी अगर कुछ ऐसा हो तो बहुत कुछ हो जाता है. पर ये अगर ऐसा हो रहा है तो ये सिंबलाइज करता है कि ये जो फेथ है इनहेरेंटली बहुत एक्सेप्टेंस से भरा हुआ है. ये एक्सेप्ट करता है कि आप अपने जिस भी बैकग्राउंड से आओ आप आओ और हम आपको जगह देंगे. इन दो रीजन की वजह से मैं सोचता हूँ कि भाई फेथ जो है बहुत हद तक इट कैन नॉट एंड पोलराइजेशन, इट कैन डेफिनेटली कंट्रोल इट इफ मोर पीपल नॉट कि वो कन्वर्ट हो जाए भाई फेथ में, पर अगर उनसे कुछ सीख ही ले. सेकेंड मैं अपने टॉक को यहाँ से एंड करना चाहूंगा. एक कार्ल मार्क्स का एक कोट है कि रिलीजन इज लाइक ओपियम टू द पीपल, बट आई वुड लाइक टू सजेस्ट मिस्टर मार्क्स दैट इफ ओपियम और स्लैश रिलीजन कैन स्प्रेड द फ्रेग्रेंस ऑफ पीस वननेस एंड ह्यूमैनिटी थ्रू आउट द वर्ल्ड, आई थिंक पीपल शुड डेफिनेटली मेक यूज ऑफ दैट ओपियम. थैंक यू वेरी मच. Thank you so much, Mr. Ayush. You gave really commendable and wonderful talk on your presentation. Now it's time for the question answer. So the first question is asked by Ms. Janvi. If this faith reflects so much idealism, then why is it so unknown? Yeah, it's a very nice question. The reason which I feel from my limited research that I've done is that this faith
because it is a fairly new faith. It only began in the mid 19th century. But the reason is that people still inherently are not able to believe that such a thing can really exist in society, I feel, where everyone can come together and such a society can be established. So people don't really want to, and there is a tendency in humans to resist change or to resist mixing up with people because they feel they'll be impure. So I think that is why, because it is a new faith, that is also a reason. Okay. So next question is from Ms. Shubhi Singh. Don't you think Baha'i, it is just a faith, not religion? Yeah, it is not organized as other religions. It is not that organized. That's why it's not so famous. But yeah, it can be a faith if you just believe in that. And religion, I feel, is a term used for where things are more organized, where you have, you know, institutions representing you, although Baha'i faith also have institutions. But yeah, it can be a faith to whomsoever believe in those basic principles. And it can be a religion to those who believe in it completely. Okay. So now there is no questions. So one question is from my side, that what was your experience throughout the preparation of your talk? What do you feel about this initiative? I feel it's a great initiative, especially for people like me who are scared of facing people and coming up here and giving a talk. I don't really like to intermingle with people, but for people like me who are scared, it's a great institution. At least you can virtually see people and feel confident about yourself and say something, whatever you have to say. So yeah, I think it's a great initiative and I really enjoyed preparing for it. And I want to thank Manish sir for giving me an opportunity to deliver this talk, and my friends for motivating me, my friends from first year, Manvi, Ashish, all of them were really behind me from first year. So yeah, I really want to thank them, and yeah, it was great preparing for this.